नमस्कार दोस्तों आज हम अपने चैनल देसी आयुर्वेदिक नुस्खे पर आपके लिए खर्राटे के इलाज के लिए पुदीने के तेल का प्रयोग कैसे करें इस विषय पर कुछ जानकारी लेकर प्रस्तुत हुए हैं। दोस्तों, इससे पहले कि हम अपने विषय को आगे बढ़ाएं, आपसे अनुरोध है कि यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा हमारा नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें, जिससे कि आपको हमारे वीडियो सबसे पहले प्राप्त हो सकें। दोस्तों, हमारे वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको लाभदायक प्रतीत होती है तो हमारे वीडियो को लाइक व शेयर करें। इसके साथ ही दोस्तों, मेरा आपसे अनुरोध है, यदि आपको जानकारी पसंद ना भी आए तो भी आप हमारे वीडियो को शेयर ज़रूर करें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि कुछ जानकारी हमें महत्वपूर्ण नहीं लगती है, व्यर्थ लगती है, परंतु वह अन्य व्यक्ति के लिए लाभदायक हो सकती है और दूसरा व्यक्ति उस जानकारी का फायदा उठाकर अपने स्वस्थ जीवन को प्राप्त हो सकता है। दोस्तों, तो आइए चलते हैं, अब बात करते हैं कि खर्राटे के इलाज में पुदीने का तेल हम किस प्रकार से प्रयोग में ला सकते हैं। दोस्तों, पुदीने में कई ऐसे तत्व होते हैं जो गले और नाक के छेदों की सूजन को कम करने का काम करते हैं। इससे सांस लेना आसान हो जाता है। सोने से पहले पिपरमेंट ऑयल की कुछ बूंदों को पानी में डालकर गरारा करें। इस उपाय को कुछ दिन तक करते रहें, फर्क आपको पता चलने लगेगा। साथ ही दोस्तों, 1 कप उबलता हुआ पानी लें, इसमें 10 पुदीने की पत्तियां डालकर ठंडा होने के लिए छोड़ दें। जब यह पानी गुनगुना पीने योग्य हो जाए तो इसे छानकर या बिना छाने ही पिएं। इससे कुछ ही दिनों में खर्राटों की समस्या ठीक हो जाती है। मित्रों, हमारे इस चैनल पर आपको दी गई जानकारी यदि लाभदायक महसूस हो तो हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें व शेयर करें। धन्यवाद।